आज बात करेंगे कॉफलेट कफ सिरप के बारे में। अगर दोस्तों यह हिमालय कंपनी के द्वारा बनाई जाती है। आपको सूखी खांसी है तो ये बहुत ही अच्छा काम करती है। इसके अलावा आप देखेंगे तो इसमें 25% हनी होता है। 100 ml की बाटल यह लगभग आप देखेंगे तो यह 115 रुपए की आती है। दोस्तों डोज की बात करें तो आपको बच्चों में देखें तो इसे आपको 1 टेबल स्पून देना चाहिए, और अगर बड़े हैं एडल्ट हैं तो इसे 5 से 10 ml आपको दिन में 3 बार दे सकते हैं।